نصری پیاک پلا گراند رسپشن ملکیون سانکوین شربیش اوسنا یان دنان اتسوخلا یتو پروپا یولمی گنگما یون سدرین کمی تیگه نو کرگیلی بازار لان کون تدکان آرگم بو بنچک کاما کیون مسون در اتسوخشی مولا سمت فزسان مهدی نصری سابس کامتی واریر هند ریالیٹی شور گیلی درین لاغ سمین گیل لکھرسان یان دنان اتسوخلا نیشنل لیول کا لاغ سمین مکس مارشل آرٹ یانو تھوگل گیل لکھرسان یری سمجھے مولا اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سب سے پہلا موسیٰ صاحب یری اجو چھریمو کہ یہاں دیا اچھا فرالک سن یل پاس اپلیب چھو پس کرتے باقی اچھا سے ایڈمنسٹریشن لدو زیرت کی دریں اچھا دیا لے بنا مہدی صاحب سن اچھا سوا زیس کو سکوری جذباتی نمبستانس کہ زیرت کی اچھا ریسٹریشن لے پرابلم بس یا اچھا فنڈ انوک دیز اللہ سب نتن کرگیلو اتنا ہائی کلاس میں یوت مت کہ رنگ رنگ پورا دین فائنینشلی جتنا پینے تاں سے آگر سے چھے چھانا دی چیز سنا انوک ہمیشہ گا تاں سپورٹ چھار گوشن گا تیرے دے گیم ان لچا سپورٹ بیندو جو باہر سے آئے ہوئے ہیں کہ لداخ خوریاں انوان کچھ ٹائلنٹڈ پھو دے چوکس دو کہ جن کے لیے ہمیں خود سپورٹ کرنا ہے ہمیں خود آگے نکلنا ہے رجسٹریشن پھر ان ایڈمنسٹریشن زیر پرگوس کی نہ ناتنگ آگے بھی اسے یار سپورٹ بسے دیو رجسٹریشن بسے چویت زیرے یہ ہے نہیں کھوں سمبا دے چوکش دو کہ میت کھمے دیا یہ دلی میں ہونا چاہیے کہیں یا انڈیا میں کہیں یہ گیم ہونا چاہیے تبھی آتے ہیں دیں گاتی ارچری خوراں زرنا پہلے یہ تھا ہی نہیں یہاں پہ ابھی آ کے یار دھرے گا تاں لوگ غات رخ میں نے مسوں دھرے آئس ہکیر سکیزر یا سنو سکیزر اس سے پہلے یہاں پہ بالکل تھا ہی نہیں رہا اچھا کچھ ٹائم اگر آج سے آٹھ دس سال پہلے کسی ایسوسیشن آنو ناخل لکھس میں ادھے ٹائم پہ آنو کھوس بڑی اچھا بچ چک اور اتنا سپورٹ ان کو نہیں تھا میت کھمے تھی اسٹرگل بس سیمی آگے سو سے میں نے ماں بانا یگ آتی رہنا ٹائلینڈ میں بینچا میں ٹائلینڈ کھرنگ آتی نہ وہ سن پھینگ مار گوشن دے پھینگ اچھا ایڈمنسٹریشن نے گزارش بھی کہ مہربانی اچھا کاؤنسلر نہ دیں جس کہ آپ سی تک اچھے پیرا لیب چزرے عوام آئیں یا اچھا پورا پوائنٹ ہی طرف نہ آئیں کہ یارس دیا نو اچھا بھرپور سپورٹ بار گوسو اور مہربانی ہو سکے تو اچھی دفرونی حوصلہ افزائی بس کھو کھنتی ننگو سنگت پہ ٹائلینڈ پو دنیا ستن میں کوشش بچا چانا مسا صاحب یارس چی ملک سمت فضا مہدی صاحب اس نیشنل لیول کے سو سے نیشنل ٹیلی ویژن ریئلٹی شیک ڈولان کمیتی ون وریئر ہنڈ زرے سنیل شیٹی صاحب اس دو ہوس بنت پنا نیشنل لیول کا چانا در گیا لے گتی لاسمنگ گل لکھے رے درین یان کرگل لپسی نا یری سمجھ گون
औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले तो यहाँ शुक्रिया अदा भेजू गा करगिली मुश्किल योतना गा थत खरगमी योतना धोनी का यहाँ ना गोमाल लिप से धोनी टीसो बेनु देखना दीन जगी मुझे मुनासिबत लगा तो जर ना तानसिक अर्जी जिंजी जा पुजर ना का तो महदीस न कि एक युलचिक खत्ते लद्दाख से बना पूरा लद्दाख रिप्रेजेंट बसे लद्दाखी पिस्तासों से दे सब बढ़िया परफॉर्मेंस तंस इतना फाइनेंशियली साउंड में भी सूरत उसको भी फेस करके थोड़ा यू खुश अदे सब मेहनत बस है दीन लद्दाख मीन स्टेट लेवल का या बढ़िया नेशनल लेवल का रिप्रेजेंट बस है दीन दीर गल्पू यंग लद्दाख खुरे हो बेशक जू अस तमाम लद्दाख मुबारकबाद पेश भेद और दुनंग अची पोनी जवानी तरफ ना बेशक हर चीसी सहूलियत ची मदद बार वशोत ना बेशक हम तैयार है छने अंतिर तस्वीर में नजर ना कमती वन वारियर हंड्स रे यानी सीरीज शिक गुजुक सोमे ना सोनी टेलीविजन का दानुक गया लेना चैंपियन दान इना देर गया अपना एशिया रिप्रेजेंट बच्चे जिनसुक दर मेहदी नासरी फ्याकुस देर गया अपना दानुक क्वालिफाई सोंस जिनसुक दियो में मा तारीख ही निशुर सगा दे फरवरी निशुर सगा कपिल शर्मा शुएनंग मेहदी नासरी साहबी यानी एपिसोड पर डुलचे जिनसुक लेगिना लद्दाख से मिंग ना लद्दाख मिंग पु गन ला खेर इनंग एम एम एनुक गोमा यानी फाइटर इना मेहदी नासरी फ्याकु यंग मेहदी नासरी साहब इस दरबान नजुम से यहाँ देना नसुल्ला खुंटा सोत न युल जरबानजुम से मेहदी नासरी साहबा दर सकपा एडमिनिस्ट्रेशन चौसना या यू टी एडमिनिस्ट्रेशन लोकल एडमिनिस्ट्रेशन चौसना चाह रुख शिमत जिंदुक खुरस हम्बा बसे खुरा सों से दुबत से दुनमंग पोइन यहाँ देना नसुखला नौजवान चों से एम एम एन गर्ग्याल यहाँ लोक से ओसपिन तूस पे गंग एडमिनिस्ट्रेशन दियांगमा बस पिन जिंदुक दर सकपा चंग रुख शिक मत जर नुक ना ग्राउंड इन ना रिंग इन ना दर सकपा चंग सपोर्ट चिंग मत जिंदुक दो इन नंग दरियांग सरचिक नेशनल लेवल का नेशनल टेलीविजन यानुक यानी दियो टेलीकास्ट सो मिनंग सामसिक दी शो इतने का तो एम एम ए जर नगा तो दियो प्रोफेशनल गेम चिक नंग गाँव में लाख से यानुक सूंग मेतंग नासिर साहब मिन में यहाँ देखने लगती कि यहाँ सूंग खाशिक मेतिन दो इन नंग नासिर साहब इस खुरी सामसिक दियानु स्टूडेंट योतना दोन लाल सबसे खेरे एम एम एन गला पोजिशन उनके से ला से थोक मिंग रोशन बस इन नंग दो इन ना दरा एडमिनिस्ट्रेशन के सवाल पे दयालु सिंधु की दि चोला और गला प्रोफेशनल इन में गेम उन यानुक एडमिनिस्ट्रेशन इस चेयर उसमें बाइन इवन के जर बचन की रजिस्ट्रेशन प्रोसेस या नंग एडमिनिस्ट्रेशन इस गस की लो जरे चाहे यू में तू सुने चल उसकी काउंसिल चोसना एडमिनिस्ट्रेशन चोसना चाम से रोस लू सिंधु नासिर साहबा छा दी का कोई काउंसिलर साहब इस गुक्ष मोलंदुक दोनों वार्ड मेंबर दोनों अंत सा पाले झुरुल जबे अंत तंजुक शेख लद्दाख एक्सप्रेस। सबसे पहले मूसा साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया इस को कवरेज देने के लिए। तो सबसे पहले तो मैं मेहदी नासरी को बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ। साथ ही साथ मैं करगिल को छोड़ कर लद्दाख के लिए लड़ के नेशनल लेवल पर ऑलरेडी नासिर मेहदी ने बोला कि 16 स्टेट में जीत के आए, तो ये वहाँ पे पता नहीं कि सुनील शेट्टी जो है हमारा एक्टर जो उसको पता नहीं कि पोएन कहाँ पे है करगिल कहाँ पे, उसने लद्दाख का नाम लिया होगा तो लद्दाख जीत के आए हैं। तो ये हमारे कौंसिल को हमारे एडमिनिस्ट्रेशन को सोचना चाहिए भाई इसके लिए कौन सा एजाज़ रखना चाहिए और कौन सा इसके लिए इंसेंटिव देना चाहिए, क्योंकि इसके लिए तो सपोर्ट होना चाहिए। आने वाले वक्त में मेहदी जो है एशिया खेलने के लिए दुबई जा रहे हैं, तो इसके लिए फुली सपोर्ट होना चाहिए मेरे हिसाब से कौंसिल और एडमिनिस्ट्रेशन को, क्योंकि ऑलरेडी वहाँ से तो जीत गया है, लद्दाख ही जीत गया है, लद्दाख स्टेट जीत गया है। तो मेहदी अकेला मेहदी का नाम ही है, तो पोएन का नाम नहीं है, ना करगिल का नाम नहीं, लद्दाख का नाम है। तो ये यूटी एडमिनिस्ट्रेशन और हिल कौंसिल खासकर इस हिसाब से गुजारिश करता हूँ कि इस पर गौर करें और इसको फाइनेंशियली और आने वाले कद में जो भी सपोर्ट करना चाहे सपोर्ट होना चाहिए। रहमान रहीम, सबसे पहले तो मैं मेहदी नासरी साहब को पूरे लद्दाख के आवाम की तरफ से मुबारकबाद पेश करता हूँ, क्योंकि ये हमारी मतलब पोएन गाँव की ही जीत नहीं है, हमारे पूरे लद्दाख की जीत है इंशाल्लाह। इससे पहले मैंने यहाँ बताया कि मेहदी नासरी साहब को इनकी ऑर्गेनाइजेशन को जितना हो सके हम अपनी तरफ से मदद करेंगे, और कौंसिल की तरफ से हो या यूटी एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से वो भी बात भी हम मतलब कौंसिल में भी उठाएंगे और यूटी एडमिनिस्ट्रेशन से भी शेयर करेंगे कि इस तरह के कुछ मसाइल है उनको हल करने की ज़रूरत है। कौंसलर साहब इसने पहले पिछले साल भी एक बार फिर हाँ के ही एक नौजवान ने फिर से एक बार खिताब जीता था एमएमए में,
अभी तक कोई उसको रिकॉग्निशन या जो भी रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है कंप्लीट नहीं हो पाया, जिस तरह नासिर साहब का कहना है वो बात तरह से मदद कर रहे सर आगे लेने के लिए। नहीं मतलब ये बात तो सही है कि पिछले साल हमारे अली साहब ने मेडल जीता था, मतलब उसके बाद से हमारे एसोसिएशन की तरफ से मेरे पास इनकी रजिस्ट्रेशन के जो फॉर्मेलिटीज़ होते हैं वो मेरे पास अभी नहीं पहुँचे, क्योंकि जब तक रजिस्ट्रेशन नहीं होते तो गवर्नमेंट अगर कोई पैसा देता है तो किसी ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू देता है, तो वो मतलब गवर्नमेंट को कुछ मदद करने के लिए कोई सिस्टम होना चाहिए, मतलब वो अभी तक हमारे पास नहीं पहुँचे। हाँ बाकी मैंने बोला कि ग्राउंड के लिए वो उसमें मैं मतलब जितना हो सके अपनी तरफ से मतलब जो अपने कंस्टिट्यूएंसी फंड्स हो या हमारे कैपेक्स में हो या स्टेट सेक्टर में जहाँ भी हो, वो हमने इनको इस साल आने वाले सीज़न में 2023 में एक ग्राउंड बना के देना है, ये हमारा वादा है और इंशाल्लाह इसमें हमने पूरी की पूरी कोशिश करके बना के देना है अक्टूबर नवंबर तक या उससे कुछ आगे या पीछे, मतलब ग्राउंड बना के देना है। बाकी हाँ बाकी फैसिलिटेशन की बात है वो हम मतलब सीसी साहब की तरफ से सीसी साहब से की बात शेयर करेंगे। पिछले साल मतलब हमारी टीम को वादा किया था, उनको कुछ इनाम भी नहीं दिया। हाँ आप अपनी तरफ से किस तरह के सपोर्ट कर रहे हैं सर फाइनेंशियली आगे बढ़ाने के लिए? हाँ मैंने अभी बताया कि मतलब आने वाले मतलब सीजन में मैं तकरीबन जितना ग्राउंड बनाने के लिए पैसा चाहिए हाँ मैं अपने CDF से भी दे दूंगा, बाकी कैपेक्स से भी मतलब अगर इनको ज़रूरत है कम से कम अपनी CDF से 10-12 लाख रुपए ग्राउंड बनाने के लिए मैं दे दूंगा। सारा लद्दाख ही नहीं पूरा हिंदुस्तान आज ये जान गया है कि कारगिल के अंदर भी बाशूर बासलायत लोगों की कमी नहीं है। पिछले साल खुद्दाम अली ने इस खेल में अपने आप को नंबर 1 मुकर्रर किया था, इस बार नासिरी ने जो नाम करगिल का उजागर किया ये अपने आप में एक मिसाल है। रही बात आपने सवाल किया कि एडमिनिस्ट्रेशन की जानिब से पिछली बार खुद मेहदी नासिरी ने खुद्दाम अली के जीत के बाद ज़िला एडमिनिस्ट्रेशन से यूटी लद्दाख से मोतबाना गुजारिश की कि इस फील्ड में लद्दाख के अवाम के लिए एक वसी जगह है मगर इसको मंजिल मकसूद तक पहुंचाने के लिए यूटी एडमिनिस्ट्रेशन का और ज़िला एडमिनिस्ट्रेशन की तावन की ज़रूरत है करके इन्होंने रिक्वेस्ट की थी। आप लोगों ने एक वीडियो वायरल भी किया था लद्दाख के अंदर, मगर अफसोस एक साल का वक्फा गुजरा, वादा तो बेशक यूटी लद्दाख ने की थी कि इनको हर तरह से सपोर्ट की जाएगी, फाइनेंशियली हो या फील्ड में इनको स्टेडियम वगैरह बना के देने का, मगर आज तक मुकम्मल नहीं हुआ। लिहाजा मैं आपके इस चैनल के माध्यम से ज़िला एडमिनिस्ट्रेशन हो या लद्दाख यूटी के LG साहब जो अभी नए आए हैं, डिफेंस से बिलोंग करता है, साबिका जो है एक सर्विसमैन है, मुझे तवक्का है कि वो इस अपील को खत्ते लद्दाख के लिए ही नहीं पूरे हिंदुस्तान के बका को ये मद्दनज़र रखते हुए इनको फुल सपोर्ट करेंगे। दिगर सूरत अगर ज़िला एडमिनिस्ट्रेशन इस पर गौर नहीं करता तो हम सबों का भी फर्ज बनता है, हम ज़िला एडमिनिस्ट्रेशन को दिखा के देंगे कि हम 100, 50, 200, 1000 जितना हो सके हम अपनी जेब से देंगे अगर यूटी लद्दाख और एडमिनिस्ट्रेशन कंगाल है तो। नची यूट्यूब एनालिटिक्स से ज़िरबा नज़ुम से दी चैनल पॉल तखन फीसद अर्दुन चुन अर्दुन सब्सक्राइब मबायो तीन सो रिंचन लद्दाख एक्सप्रेस लखनी मेमंग सुनला ज्वाइन दी चैनल पर सब्सक्राइब बाजार।